तो हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि अपने मोबाइल के मैसेज टोन में कोई भी रिंगटोन कैसे सेट करते हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग ओपन कर लेनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको साइंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन होगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ आपको मैसेज टोन का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ बहुत सारा रिंगटोन यहाँ पर शो देगा। आप यहाँ से जो भी चाहते हो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। और अगर आपने YouTube से या फिर कहीं और से डाउनलोड कर रखा है तो ऊपर सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपको उस पर टैप कर देना है। टैप करते ही आप देख सकते हैं कि हमारा मैसेज टोन यहाँ पर सक्सेसफुली मैसेज टोन में लग चुका है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलता है किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।